चारों तरफ बारिश ही बारिश है 3 दिनों से। तो हम लोग आज ऑफिस छुट्टी कर दिया है बारिश के लिए, क्योंकि जाना थोड़ा सा इम्पॉसिबल नहीं, मुश्किल था। और मॉनिटर में तबीयत अच्छा नहीं है, इसलिए हम दोनों घर पे आज रुक गए श्रेयांश के साथ। और गुनगुन भी है जो कि अभी कैमरा कर रही है, वीडियो कर रही है। और यहाँ पर मौसम आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और हाँ, आपकी यहाँ पे मौसम ऐसा है या फिर कैसा है ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो मौसम थोड़ा सा एंजॉय कर लीजिएगा। और मैं आई हूँ आज ऊपर पूजा करने के लिए, और तब तक आप लोग मौसम एंजॉय कर लो। तो गाइस, बारिश का नज़ारा आप लोगों को कैसा लगा? आई होप सभी को अच्छा लगा, क्योंकि है ही बहुत ब्यूटीफुल। और यहाँ पे जो एक नीचे पानी जमा हुआ देख रहे हो आप लोग, यहाँ पे कभी एक तालाब हुआ करता था, और अभी इस तालाब को मिट्टी से भर दिया गया है। और यहाँ पे घर वगैरह ये सब बन रहा है। फिर भी यहाँ पे पानी जमा होके थोड़ा सा पहले जैसा फील आ रहा है। जब यहाँ पे तालाब था तो यहाँ का जो नज़ारा था वो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल था, क्योंकि तालाब होने से जो नेचुरल ब्यूटी है वो भी बहुत एनहेंस हो जाता है। तो करीब करीब अभी का जो नज़ारा है वैसा ही है। और कुछ दिन बाद शायद यहाँ पे भी घर उठ जाएगा, तो यहाँ का नज़ारा थोड़ा सा बदल जाएगा। तो ये है श्रेयांश और मैं आज घर पे हूँ, और श्रेयांश भी बहुत ज़्यादा खुश है, आप लोग देख सकते हो। बाबा आगे नहीं जाओ बाबा। तो गाइस, शाम को मैं निकली थी हबी के साथ थोड़ा सा टाउन जाने के लिए। एक्चुअली मेरी जो सहेली आई थी कुछ दिन पहले, आप लोगों ने देखा है शॉर्ट्स पे, ज्योति, तो उसने श्रेयांश को एक प्यारा सा ड्रेस गिफ्ट किया था, मतलब वो विंटर वाला ड्रेस। तो वो थोड़ा सा श्रेयांश को छोटा पड़ गया, तो नेक्स्ट जो इसका साइज़ है वही उसको शायद फिट आएगा। इसलिए दोस्त ने बोल के, मतलब जो सहेली आई थी वो उसकी ही ऑर्डर है कि उसको चेंज करके अच्छा वाला एक, मतलब जो फिटिंग्स वाला सेम टू सेम फिटिंग्स वाला एक विंटर ड्रेस श्रेयांश के लिए लाने के लिए, तो वहीं पे जाके चेंज करके लाना था जिस मॉल से वो लाई थी। तो उस पर्पस से ही हम लोग निकले थे, मैं और हबी। पर बारिश की वजह से मैं घर लौट रही हूँ, वो भी पैदल, क्योंकि बहुत तेज़ बारिश स्टार्ट हो गया था। और जहाँ पे वो मार्केट है वहाँ पे तो शायद पानी नहीं जमेगा, पर बीच रास्ते में शायद कहीं पे
बारिश का पानी जो है वो जम सकता है, तो मुझे घर लौटने में बहुत ज़्यादा देर हो जाएगा। ये सोच के मैं घर लौट रही हूँ, मतलब मैं नहीं गई वहाँ पे, टाउन पे भी नहीं गई, सिर्फ मेन रोड से घर वापस आ गई। तो मन थोड़ा सा ख़राब है क्योंकि मेरा जो जूता है वो भी भीग गया है, मैं भी भीग गई हूँ, और विंटर में भीगना अच्छा नहीं लगता है। वैसे तो मुझे भीगना बहुत अच्छा लगता है, बारिश बहुत अच्छा लगता है, पर ये जो शू देख रहे हो ये मैं रोज़ पहन के जाती हूँ ऑफ़िस, तो ये भीग गया है बुरी तरीके से, और बहुत ज़्यादा मिट्टी भी घुस गया है इसके अंदर। तो मैं इसको वॉश कर रही हूँ। ये नहीं सूखेगा कल तक, पता नहीं मैं कल कैसे जाऊँगी ऑफ़िस। तो मेरे पास है और एक ऐसा शू पम्प, पर वो ढूंढना पड़ेगा क्योंकि मैं रख देती हूँ कहीं पे भी, बाद में नहीं मिलता है टाइम से। तो ये है एक प्रॉब्लम, तो मैं थोड़ा सा वॉश कर ले रही हूँ। तो मेरा जो आज का दिन है वो अच्छा नहीं गया है, बेकार गया है अभी तक, क्योंकि मैं ऑफ़िस नहीं गई थी। एक तो चीज़ ये है कि घर पे रुकूंगी, तो घर पे भी बहुत ज़्यादा काम, ये सब करने के बाद थोड़ा सा रेस्ट मिला है मुझे थोड़ा सा। तो रेस्ट करने के बाद मैं सोच रही थी कि कुछ बाहर का जो काम है वो निपटा लूँ, क्योंकि बाहर में नहीं जा पाती ऑफ़िस के लिए। घर लौट के वापस बहुत जल्दी आना पड़ता है ऑफ़िस से डायरेक्टली, तो वो भी नहीं हो पाया है। और यहाँ पे देख रहे हो श्रेयांश किसी की गोद पे है, वो है मेरी बड़ी वाली दीदी, मतलब मेरे मामा जी की बेटी, दीदी भाई हम लोग बोलते हैं, श्रेयांश की बड़ी मासी। तो श्रेयांश को बहुत ज़्यादा प्यार करती है, तो दीदी भाई श्रेयांश से मिलने आई है और यहाँ पे रुकेगी रात को। तो मेरे लिए थोड़ा सा सरप्राइज़ ही है क्योंकि मुझे नहीं पता था कि वो आएगी। तो आज श्रेयांश भी बहुत ज़्यादा टाइम अपनी बड़ी मासी के साथ बिता पाएगा। तो आज का ये छोटा सा ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आपके यहाँ पे क्या चल रहा है, कैसा मौसम है वो भी बताना। आज के लिए बस इतना ही, बाय।